एक दिन की बात थी। चार नौजवान एक आदमी को मिलने के लिए उनके घर में इंतजार कर रहे थे। उन लोगों में से एक, आप कबीर सिंह हो ना? मेरा नाम राजा बाबू है। आप मुझे यहाँ बुलाने की वजह जान सकता हूँ क्या? मुझे ये पता चला कि आप सब बेरोजगार हैं। मेरे पास एक काम है। अगर ये काम करने के लिए आप सब हाजिर हो तो आप सबको जिंदगी में फिर कोई काम करने की जरूरी नहीं होगी, लेकिन आपको उस काम में सफलता पाना होगा। कौन सा काम है ये? हम एक बैंक लूटने वाले हैं। उस बैंक में 100 करोड़ रुपए है। उसे चोरी करने का उपाय मेरे पास है। अगर ये काम में सफल हो सकते हैं तो एक एक को 20 करोड़ मिलेगा। इतने पैसों से तो घर बसा सकते हो ना? इस चोरी के बाद आप कौन और मैं कौन, इसलिए आप सबको बुलाया है। आपके ऊपर कोई भी केस नहीं है। इसी को हम फायदे की तरह इस्तेमाल कर सकते हैं। 20 करोड़ की बात सुनकर उनमें उत्सुक जागा और तुरंत सब लोग हाँ बोल दिए थे। फिर एक दिन सारे लोग वो ट्रैक्टर लेकर बैंक की ओर चल पड़े। वहां पहुंचने के बाद उधर के सिक्योरिटी गार्ड, आप लोग कौन हो और यहाँ क्या कर रहे हो? यहाँ आपका कोई काम नहीं है, आप जा सकते हो। जैसे ही उसके मुंह से वो शब्द निकला, कबीर सिंह ने एक डंडे से उसके सर पे ऊपर जोर से मारा। कबीर सिंह उसके पास चाबी लेकर दरवाजा खोल दिया था। एक लड़का ट्रैक्टर के पास ही रुक गया। फिर कबीर सिंह उससे, तुम यहीं रुको और सावधान रहो, और जब मैं सीटी बजाऊंगा तो इस ट्रैक्टर को लेके दीवार को तोड़कर अंदर आ जाना। समझ में आया? वो लड़के ने हाँ हाँ। बाकी तीन लोग उस गेट को अपने पैर से जोर से धक्का दिया और वो दरवाजा टूट गया। उनमें से एक डंडा लेकर सारे सीसीटीवी कैमरा को तोड़ दिया था। तुमने इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग किया था ना, तो मेरे साथ आ जाओ और तुम दोनों लॉकर रूम के बाजू में खड़े रहो, कहकर उनमें से एक को बुलाया। कबीर सिंह और वो लड़का एक तारों से भरे कमरे में गए। वहां पहुंचने पर इन सब तारों में से एक पुलिस को संकेत भेजेगी, उसको पहचानो और काट दो। उस लड़के ने कुछ समय के बाद उसे वो वायर मिल गया था और उसे काट दिया। तुमने बहुत अच्छा काम किया, ये लो एनर्जी बिस्किट खा लो, शक्ति मिलेगी, कहकर उसे एक बिस्किट दिया। वो बिस्किट खा के वो लड़का बेहोश हो गया था। वो एक कुर्सी पर गिर गया और बहुत बड़ी आवाज भी आई थी। वो आवाज लॉकर रूम तक सुनाई दिया था। उन दोनों में से एक ने मैं जाकर देखता हूँ कह के उस कमरे की ओर चल पड़ा। वहां पहुंचने पर उसने नीचे गिरे हुए आदमी को देखा। इसे क्या हो गया? अरे उसने नहीं बताया कि उसकी बेहोशी की बीमारी है, पर कोई बात नहीं, ये बिस्किट लो, इसे खाने से बहुत देर तक भूख नहीं लगेगी, कहकर उसे भी एक बिस्किट खिलाया। वो उस बिस्किट को खाकर बेहोश हो गया। कबीर सिंह उन दोनों को वहां छोड़कर लॉकर रूम की तरफ चले गया। अरे तुम एक सॉफ्टवेयर इंजीनियर हो ना, तुम्हें सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग की टेक्नोलॉजी यूज करके इस दरवाजे को कैसे भी खोलना होगा। फिर उस लड़के ने उस दरवाजे को लगाया हुआ एक मॉनिटर में बहुत कोशिश करके एक बटन को दबाया था। बस वो गेट खुल गई और अंदर बड़े बड़े बंडलों में बहुत सारे पैसे दिखाई दिए थे। कबीर सिंह उसे शाबाशी देकर, ये लो, ये बिस्किट खाओ, कहकर उसे भी बिस्किट खिलाया। उसे खाकर वो भी बेहोश हो गया। फिर कबीर सिंह ने एक बड़ी सी सीटी मारा। फिर वो ट्रैक्टर दीवार तोड़कर अंदर आ गया। अरे वाह, इतने सारे पैसे! बाकी सब किधर है? अरे सब आते ही होंगे, तुम मुझे ये सब पैसे ट्रैक्टर में रखने के लिए मदद तो करो। सब पैसे लेके ट्रैक्टर में डाल दिया था। काम हो जाने के बाद कबीर सिंह ने उस लड़के को भी एक बिस्किट खिलाकर सुला दिया था। फिर कबीर सिंह उस ट्रैक्टर को लेकर चल पड़ा। अगले दिन सुबह ट्रैक्टर को लेकर एक जगह पहुंचा। वहां पर दो लोग, हीरो और हीरोइन की डूप्स, उधर खड़े थे। जो सब बताया था याद है ना? कोई होशियारी नहीं,
किसी को भी तुम हीरो आमिर के डूब और तुम हीरोइन माधुरी के डूब कहकर नहीं पता चलना चाहिए। तुम लोगों को उनकी तरह ही व्यवहार करना पड़ेगा, समझ में आया? फिर वो दोनों एक कार में जा रहे थे और कबीर सिंह ट्रैक्टर लेकर उनके पीछे पीछे जा रहा था। कुछ देर के बाद एक पुलिस चेकपोस्ट आई थी और पुलिस ने उनको रोका था। ऐसे उन दोनों को देखकर, अरे बाप रे, ये तो आमिर है और ये माधुरी है। सर सर, क्या मैं एक सेल्फी ले सकता हूं? कहकर उनसे एक सेल्फी लिया था। फिर लड्डू नाम के कांस्टेबल को उन दोनों के ऊपर शक हो गया था। अरे साहब, हम ये सब ड्यूटी में नहीं करना चाहिए। कल रात चोरी हुआ था, उस ट्रैक्टर में पैसे हैं, पूछो एक बार उनसे। अरे चुप, इन्हें इतने नजदीक से देखने का मौका फिर कभी नहीं मिलेगी। आप दिल पे मत लीजिएगा आमिर सर, हम शूट के लिए अगले गांव जा रहे हैं। उस ट्रैक्टर में हमारे शूट के लिए इस्तेमाल करने वाला नकली पैसा है सर। उस नकली पैसों के साथ ही गाने का शूट है। पर आप दोनों मिलके किसी फिल्म में साथ में काम करने का खबर तो मैंने कहीं पढ़ा नहीं या सुना नहीं। मूवी के सेट लगाने के बाद हीरो हीरोइन आते हैं ना, लेकिन आप तो क्या सेट को लेकर जा रहे हैं? मुझे तो कुछ शक है आपके ऊपर। कहकर उन दोनों की विग को खींच लिया था और वो निकल गए थे। उन्हें अब पता चल गया कि वो लोग डूब्स हैं। ऐसे भी बोकला गया था। पैसे जांच करने के बाद उन लोगों को समझ में आ गया कि यही थे वो लोग जो कल बैंक में चोरी किया था। उस कांस्टेबल ने कबीर सिंह को पकड़ लिया था। सारे पुलिस आकर कबीर सिंह को बहुत मारा था और उस कांस्टेबल को उनके आईजी की तरफ से पुरस्कार मिला था। एक गांव में भजनलाल नाम का एक नारियल पानी वाला रहता था। वो बहुत लालची था। भजनलाल किसानों से बहुत सस्ते में नारियल पानी खरीदकर लोगों को बहुत ज्यादा दाम में बेचता था। भजनलाल के दुकान के सामने से मन्नू नाम का लड़का हर रोज स्कूल जाता और लौटता रहता था। वो नारियल पानी की ओर बहुत आस के साथ देखता रहता था। एक दिन मनु भजनलाल के पास आया और, चाचा, नारियल पानी कितने का है? 40 रुपए हैं। क्या 40 रुपए? और नहीं तो क्या, तुमने सोचा 40 पैसे का है? अरे तुम हर रोज इस नारियल पानी की ओर ललचाई हुई नजरों से देखते रहते हो। मन में आस होने से ही काम नहीं चलेगा, जेब में पैसे भी होने चाहिए। प्यास लगी हो तो वो देखो, वहाँ म्युनिसिपालिटी का नल है, वहां जाकर पानी पियो, फिर कभी मेरी दुकान पर ना आना। मनु दुखी होकर चला गया। एक दिन मनु अपनी सौतेली माँ मीनाक्षी से, माँ, मुझे नारियल पानी पीने का दिल कर रहा है, क्या तुम मुझे 40 रुपए दोगी? 40 रुपए देकर नारियल पानी पियोगे? तुमने क्या अपने बाप को इस जिले का कलेक्टर समझ रखा है? एक मामूली कारपेंटर है, उनकी कमाई से आज तक मैं एक नेकलेस भी नहीं खरीद पाई और तुम्हें नारियल पानी चाहिए? हाँ, दोबारा मुझसे पैसे मांगे तो मार खाओगे। मनु बहुत दुखी हुआ। एक बार मीनाक्षी बहुत बीमार पड़ गई। उसके इलाज के लिए घर में रखे सारे पैसे खर्च हो गए। एक दिन डॉक्टर उनके घर आया और, इनके शरीर में पानी ठहरता नहीं है। 2 महीने के लिए हर दिन कम से कम दिन में 10 नारियल पानी पिलाना होगा। ऐसा नहीं किया तो ये दवाई असर नहीं करेगा। फिर मैं कुछ नहीं कर सकता, समझे? कहकर चला गया। मीनाक्षी के पति श्याम समझ नहीं पाया कि वो क्या करे। सुनो जी, अब तक आप बहुत मुश्किल से पैसे ला पाए हैं। हर रोज इतने सारे नारियल पानी खरीदना हम जैसों की बस की बात नहीं है। वैसे भी ये सब मेरे पाप का नतीजा है। बेचारा बच्चा एक नारियल पानी पीना चाहता था, मैंने उसे खरी खोटी सुनाया। भगवान इस बात की सजा दे रहा है। कहकर रोने लगी। ये सुनकर मन्नू बहुत दुखी हुआ। उस दिन शाम को मन्नू स्कूल से पैदल लौट रहा था। तब वहाँ उसने एक कालीन को 2 पत्थरों के बीच में फंसा हुआ देखा। ये क्या? ये कालीन यहाँ क्यों है? वो कालीन, मुझे बचाओ, मुझे बचाओ,
मुझे इन पत्थरों से छुड़ाओ। कहकर वो छूटने की बहुत कोशिश करने लगी। मनु ने तुरंत जाकर उस कालीन को छुड़ाया। वो कालीन एकदम हवा में उड़ने लगी। वो फिर मनु के पास आई। मित्र, मुझे बचाने के लिए धन्यवाद। तुम्हें देखकर लगता है कि तुम चिंतित हो। मैं एक जादुई कालिम हूँ। मैं सिर्फ उड़ते हुए वस्तुओं को ही प्रकट कर सकती हूँ। क्या मैं तुम्हारी कोई मदद कर सकती हूँ? उड़ती हुई वस्तु? क्या मांगू? हाँ, मुझे एक नारियल पानी वाला हवाई जहाज चाहिए। उसमें कभी भी नारियल पानी खत्म नहीं होना चाहिए। कालीन ने तुरंत एक कोकोनट एरोप्लेन को प्रकट किया। मनु ने उस कालीन को प्रणाम किया। मनु उस नारियल पानी एरोप्लेन में बैठकर अपने गांव आया। उसे देखकर लोग हैरान हुए। मनु उस विमान को अपने घर के ऊपर ले आया। मीनाक्षी और श्याम दंग रह गए। माँ, अब तुम्हें चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है। इसमें से जितना नारियल पानी चाहो मिलेगा। बापू, एक बाल्टी लाकर भर लो। श्याम ने एक बाल्टी रखा। मनु ने उस हवाई जहाज में एक बटन को दबाया तो नीचे से नारियल पानी बहने लगा। बाल्टी भरने लगा। मीनाक्षी और श्याम बहुत खुश हुए। उसके बाद मनु उस विमान को लेकर भजनलाल की दुकान के ऊपर उड़ा। आओ भाई आओ, मुफ्त में नारियल पानी पियो, जितना चाहो भर कर ले जाओ, कहकर आवाज देने लगा। लोग बाल्टी, घड़े और हांडी लेकर भरने लगे। मनु ने विमान से नारियल पानी छोड़ा। सब खुश होकर नारियल पानी भरने लगे। भजनलाल दंग रह गया। यूं मनु उस विमान में गांव-गांव जाने लगा। अस्पताल के बाहर मरीजों को नारियल पानी देने लगा। स्कूल के बाहर बच्चों को देने लगा। ये खबर देश भर में न्यूज चैनलों में आने लगा। सरकार ने इतने कम उम्र में समाज सेवा करने के लिए मनु को मेडल देकर पुरस्कृत किया। श्याम और मीनाक्षी बहुत खुश हुए।